अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं? खैरियत से हैं? ठीक हैं? आप देख रहे हैं इस वक्त आप एंजॉय कर रहे हैं अम्माद गोट फार्म, जो आपको हर वक्त देता है एक यूनिक प्रिंट में बकरे। ये चैनल मखसूस है गुलाबी गोट्स के हवाले से और उसके अलावा अबलग कुर्बानी के गोट्स, मगर वो गोट्स जो हसीन गोट्स हैं, खूबसूरत गोट्स हैं, जो पूरे पाकिस्तान में इंशाल्लाह आपके पास आती रहती हैं और आप उनसे इंजॉय करते हैं, देखते भी हैं और शौकीन लोगों को हम कार्गो भी करते हैं। हम तकरीबन पाकिस्तान के हर छोटे बड़े शहर में कार्गो कर चुके हैं। हमारी जो ज़्यादातर कार्गो सिस्टम जो जाते हैं, जो मतलब डिलीवरी होती है, वो कराची जा रही है, हैदराबाद, अंदरूनी सिंध, उसके अलावा पाकिस्तान के बड़े बड़े तमाम शहरों में जा चुके हैं। हमारे पास होती है यूनिक कलेक्शंस। हम कोशिश यही करते हैं हर वो चीज़ हम अपने फार्म पे रखें, दोस्तों को दें, जो दूसरों से मुनफर्द हो, दूसरों से उसमें कलर में, क्वालिटी में और वैरायटी में फ़र्क, वाज़िह फ़र्क हो। हम हर वक्त रखते हैं आपकी पसंद का ख्याल, आपकी चॉइस का ख्याल। तो ये ख्याल आप भी हमारा रखें। आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। सब्सक्राइब करेंगे, लाइक करेंगे, आइकन का बटन प्रेस करेंगे तो हम आपके लिए इनसे भी और अच्छी से अच्छी वीडियो बनाते रहेंगे। हमारे अम्माद गोट फार्म में हर किस्म की वैरायटी अवेलेबल होती है। कम रेंज से लेकर बहुत बड़ी हैवी बिग साइज़ के बकरे तक अवेलेबल होते हैं, जिसमें गुलाबी हो गए, अबलक हो गए, अब जिसमें गुलाबी भी शामिल हैं, अबलक भी शामिल हैं और मिक्स वैरायटी भी इसमें शामिल होती है, जिसमें टापरा वैरायटी भी शामिल होती है, टेढ़ा वैरायटी भी इसमें शामिल होती है। और अल्हम्दुलिल्लाह गुलाबी गोट्स में हमारे पास इस तरह की कलेक्शन होती है जो लोग उसको एग्जिबिशन, नुमाइशों में शामिल करते हैं। एक दफ़ा फिर आपसे गुजारिश है कि आप हाँ, मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, लाइक भी करें और आइकन का बटन भी प्रेस करते रहें। ये हमारा अम्माद गोट फार्म हालानी में वाक़, इंटीरियर सिंध के इलाका हालानी में मोरो बेल्ट की तरफ वाक़ है, जिसमें आप शौकीनों को 2024 का माल मिलेगा और 2025 का। जिस तरह की आप वैरायटी मांगेंगे, इंशाल्लाह चाहेंगे, वही वैरायटी आपको मिलेगी। आप जब चाहें हमारा फार्म विज़िट कर सकते हैं। आप हमसे कार्गो भी एनिमल्स करवा सकते हैं। इसके अलावा आप हमारे फेसबुक के पेज भी विज़िट कर सकते हैं। कराची गोट वर्ल्ड के नाम से हमारा पेज चलता है और सिंध गुलाबी गोट के नाम से हमारा पेज चलता है। और गोट्स के हवाले से हमारा व्हाट्सअप ग्रुप भी बना हुआ है। जो नंबर आपको स्क्रीन पे व्हाट्सअप ग्रुप नज़र आए, ये हमारा व्हाट्सअप ग्रुप जो है इसमें शामिल है। गोट्स ग्रुप के हवाले से भी आप हमें मैसेज करके इसमें ऐड हो सकते हैं। आपका साथ देने का, आपके ताउन का शुक्रिया। एक दफ़ा फिर रिक्वेस्ट है कि आप चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, लाइक करें और दोस्तों के साथ शेयर करें और कमेंट्स में हमें बताएं आपको ये हमारी वीडियो कैसी लगी, बकरे हमारे कैसे लगे और किस तरह की आप वीडियो चाहते हैं। इंशाल्लाह वो हम प्रोवाइड करेंगे।